दोस्तों, इस लड़के को तो जान से मार देना चाहिए। अपने मालिक से बदला लेने के लिए खाना में कांच डालता है, तभी मालिक बोलता है छोटे एले चाय पी ले, तभी ये बोलता है ठीक है मैं पी लूंगा। तभी मालिक को जाने के बाद खाना में कांच डाल देता है और मालिक से जाकर बोलता है मालिक खाना बन गया है, मुझे 1 घंटों के लिए छुट्टी चाहिए। तभी चला जाता है। तभी उसका भाई आता है और बोलता है भाई इसमें 2 आदमी का खाना दे दीजिए। तभी ये बोलता है पैसा कौन देगा? बोलता है मेरा छोटा भाई, ये लो अपना खाना। तभी खाना अपने पापा को दे देता है। तभी कुछ ऐसा हुआ जानकर होश उड़ जाएगा। भगवान श्री राम से प्यार करते हो तो इस वीडियो को एक लाइक सब्सक्राइब कर देना। तभी लड़का आता है, तभी मालिक बोलता है खाना तुम्हारा भाई ले गया, दौड़ कर जाता है। तभी इसकी पापा खा गए होते हैं।